have you done something very petty after a breakup? You know, removing my WhatsApp deep to show the other person that now I'm a better look what you lost. Aapko dekh bada. Meri do paper mein back lagi thi guys kyunki mera breakup ho gaya tha. Dheere dheere samajh aane laga hai ki papa Jagjit Singh kyun sunte the. तुझे लगता है देयर इज अ डिफरेंस बिटवीन हाउ वुमेन एंड मेन आर मूविंग ऑन? डू मेन मूव ऑन एवर? हैव यू एवर सीन अ हार्ट ब्रोकन गाय? 5 साल का रिलेशनशिप टूट गया, पर कुछ और बात करते हैं. हो गया यार, हां होता है. वेट, लेट मी फिनिश. आई एम सो डिसअपॉइंटेड विद हर राइट नाउ. घर पर रोज रोती. Just stop doing that. You deserve better. I have no you deserve betters left in me anymore. बाल क्यों कटवाए? न्यू लुक, सम चेंज. आर यू श्योर दिस इज नॉट लाइक अ रिवेंज हेयर कट? रिवेंज फ्रॉम? मतलब यू नो दैट राइट, रिवेंज हेयर कट इज अ थिंग आफ्टर अ ब्रेकअप. ओके, फर्स्ट ऑफ ऑल, इफ समबडी इज ब्रेकिंग माई हार्ट, वाई वुड आई टेक इट आउट ऑन माई हेयर? वाई विल आई कट माई हेयर? आई विल कट देयर. कट. हाय, आई एम अपर्णा. हाय, आई एम संजना. एंड आज हम क्या बने हैं? आज आई एम जगजीत सिंह लाइट, अरिजीत सिंह लाइट, टेलर स्विफ्ट लाइट. आप समझ गए? मैं समझ गई. एंड आई वॉन्ट टू बी एन इंस्टा थेरेपिस्ट टूडे. यू नो लाइक वाई साइंस यूर एन एंशियस अटैचमेंट स्टाइल पर्सन. गाना गा. सच कह रहा है दीवान. हैव यू डन समथिंग वेरी पेटी आफ्टर अ ब्रेकअप? Like to get back to the other person. Yeah. To get back, maybe not, but I have done very silly things like, you know, removing my WhatsApp DP. Of course, like everyone. कि मेरा दिल टूटा यार, मैं कैसे बताऊं दुनिया को कि मैं मतलब अपनी शक्ल भी नहीं दिखाना चाहती. Yeah, yeah. जब तक दो तीन messages नहीं आ जाते कि क्या हुआ है, DP क्यों हटा दी, what is wrong? Because it is a big deal. I think it's still a big deal अभी भी. I don't think people do it anymore. I mean, maybe from WhatsApp they have moved to Instagram. Exactly. And I also remember, you know, at some point of time, there was Facebook DP change. Facebook codes share hote the. And I know ki kuch to change aaya hai. Like, you know, it has either gone from single to in a relationship. Yeah. Ya ulta hua hai. Like, you know, aise black background hoga. Don't you remember those Facebook status in a complicated relationship? Oh, God. It's complicated. I'm single. And you will see it changing. Imagine. Yeah. Ab to nahi ho pa raha hai. Mere se ki. And wo abhi tak memories mein aata hai, tujhe pata hai. I'm not going to reshare them. But abhi meri dark memories mein hai. That maine ye sab kiya hai. I've not done like in a complicated relationship, but I've done really bad Facebook cheesy quotes. Yeah. See, with, the point banaya with pictures. Yeah. If I want to cry, I will cry in the rain nobody can see my tears. पीछे bag black background है, फिर नीचे आपकी बूंदे गिर रही हैं, और उसके ऊपर से मेरी हिम्मत देखो कि मैं caption भी लिखूंगी उसके साथ. People still do silly things after breakups. Like, silly or, you know, just very, very petty things like putting thirst traps. Yeah. I think that's a very Gen Z thing to do because, you know, back-to-back thirst traps I've dialed in. But I can't. It's a thing then, you know, putting, to show the other person that now I'm a better, look what you lost. Yeah. You know, it's your loss. But like, khud aap raat bhar ro rahe ho. Okay, aapne dehydrate kar liya hai khud ko, but it's their loss. Yeah. That's also where gym comes in, I think. I think, मतलब आप बॉडी रिवेंज बोर्ड, इट्स अ थिंग. दैट्स व्हाई आई एम टेलिंग यू, लाइक बाल, बॉडी, सब कुछ चेंज होता है कि मतलब अब ये मुझे छोड़ के गया है या गई है. अब तू देख बेटा, अब तू देख. अब तू गया बेटा, अब तू गया देख, तेरी औकात मैं दिखाता हूँ तुझे. Yeah, so revenge bodies and, you know, people also then start reconnecting with nature. Yeah. आप तभी मुझे अपने hikes पे तो नहीं, camping पे जाना है, अपने trips पे जाना है. Also, I'm going to become this solo girl. Solo trip girl. Yes. Solo girl हम हैं already. Solo trip girls, I want to become. Yeah, सब हमें बाद में आ जाता है कि यार मतलब बंदे के अलावा भी हम तो जिंदगी है हमारी, उसके अलावा हम तो योगा भी कर सकते हैं, हम तो मेडिटेशन भी कर सकते हैं. Yeah, so it's a mix between petty and smart also. So do you think that how we used to cope up with breakups was it different then when we were younger in early 20s or in teenage years, or you know now when we are working women? 30, we are 30. No, you're not.
yeah, like as adults, sure. Is it different? Yeah, yeah. But you know, tamir pas time tha. I could bunk my class and be like, aaj to main gum banaungi. Oh, I have done that. I have bunked my classes aur main library sirf rone ke liye gayi. Yeah. ये सब मैं अब नहीं कर सकती. मेरा मैनेजर मुझे 3 बजे कॉल कर देगा रात के कि प्रेजेंटेशन चाहिए मुझे 7 बजे. I don't think I can do that. ये रात रात भर तक रोना मुझे तो नींद ही आ जाती है 1 बजे तक. रोते रोते नींद आ जाती है. वाओ, मेरे हेडेक हो जाता है. बट या ये सब प्रॉब्लम, लाइक यू नो, मुझे पता है अगले दिन एसिडिटी हो जाएगी तो मेरे ऑफिस जाने में दिक्कत होगी, तो मैं ग्रीव तो नहीं कर सकती हूँ. आई डोंट थिंक आई कैन डू इट. एंड आई रिमेम्बर दैट व्हेन माय फर्स्ट ब्रेकअप हैपेंड, आई यूज्ड टू स्किप मील्स. मैं दो दो दिन आई कांट इमेजिन विदाउट मील्स एंड आई विल बी लाइक, ओ दिस इज सम, यू नो, सम सॉर्ट ऑफ सेल्फ डिस्ट्रक्शन थिंग कि मैं तो खाना ही नहीं खाऊंगी, मुझे प्यार नहीं मिला है. वाओ. एंड नाउ आई एम लाइक, लिसन, मेरे प्रोटीन रिक्वायरमेंट्स मुझे कंप्लीट करने तो चाहिए, उसके मेरे 10 के स्टेप्स मुझे कंप्लीट करने, भाई मैं रोते रोते करूंगी. ब्रेकअप साइड में, डाइट पहले. आई तो डोंट इवन डू कॉन्फ्रंटेशनल, यू नो, कॉन्वर्सेशंस क्लोजर टू 11 PM इन द नाइट. या बिकॉज आई वांट टू स्लीप. बिकॉज अगर वो कॉन्फ्रंटेशन रिजॉल्व नहीं हुआ, हाँ, तो आपकी जो बची कुची 6 घंटे की नींद है वो भी जा रही है. आप Talk to me after 11 AM in the morning. But teens में तो I had all the time. I think मैं एक हफ्ते classes में रो रो के भी बताई है, last desk पे बैठूंगी, रोंगी, and then I don't think I can afford to do that. My biggest, you know, thing against my exes और कुछ नहीं है, that he made me fail 2 of my engineering exams. What are you saying? मेरी 2 paper में back लगी थी guys, क्योंकि मेरा breakup हो गया था. हाँ, नहीं लग सकते. अब क्या लगेगी आपकी, आपको जाके मेल भेजना है, या पीपीटी सुंदर बनानी है, ओवर परफॉर्म करना है, जिससे एटलीस्ट पता लगे कहीं तो एनर्जी निकलेगी ना. सो आई हैव टू डू दैट. आई हैव टू सक्सीड. या सक्सेसफुल, यू नो, द बेस्ट रिवेंज इज बी सक्सेसफुल. डोंट वरी अबाउट, मेक देम इररिलेवेंट. फिर वो देखेगा क्या मिस आउट किया है उसने. बट आई ऑल्सो रिमेंबर पुटिंग, वैसे ये तो थोड़ा रिसेंट ही है, बट मैंने ये किया है, हीड तो बड़ी सैड है स्टेटस पे लगाया है. बट दैट सॉन्ग इज आई लव most accurate representation of adult breakups. Yeah. I was going to say women, but I think it holds true for women also everything. But even if, you know, the way the song is written, it's very, it's fun, it's not totally jab suna zumba kar sakti hu it's rote rote. Yeah like I don't mind it, isse saath mein exercise ho rahi hai. Even like, okay, if you're sad, even when you're dying inside, you still go to parties, you still have to do meetings, you still have to pretend everything is yeah. That is what adult breakups are. Also, a shout out to Insta poets, Facebook poets. TDD. But you know, usi time se nikalte hain. Matlab ye jo poets hote hain, usi time nikalte hain. Like suddenly everyone's a writer. Yeah. Like, you know, Facebook pe koi to aisi line aayegi and then I log, oh, ye kuch to hai. Iska to dil toota hai. Please check out the TDD page. You're gonna love it. If you've you know, recently been heartbroken, you're going to love it. Khazana hai wo khazana. But it's really true. I think आप poets बन जाते हो, आपका एक अलग रूप बाहर आता है, and that's also awakening. ऐसी थोड़ी ना तमाशा हिट हुई थी. That's, you know, something is coming out of it. Sad songs will never go out of fashion. Never, even as an adult. Even as an adult. वो चीज same रही है. Like, वो चीज same रही है that I will always need sad songs to fully cry. Also, पापा सही कह रहे थे, जगजीत सिंह. मुझे अब धीरे धीरे समझ आने लगा है कि पापा जगजीत सिंह क्यों सुनते थे. तुझे लगता है there's a difference between how women and men and girls and boys are moving on after a breakup? Do men move on ever from a breakup? आकांक्षा फ्रॉम 9th स्टैंडर्ड. आकांक्षा फ्रॉम 9th स्टैंडर्ड, तुमने जो दिल तोड़ा है आयुष का, वो अभी तक उससे हील नहीं हो पाया है. एंड संजनाज एंड अपर्णाज हैव सफर्ड. संजना एंड अपर्णाज, ये वो जो वो आकांक्षा का ट्रॉमा था, वो हम में डिस्ट्रीब्यूट, छोटी छोटी थैलियों में डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है. नो बट रियली, आई मीन, डू यू थिंक, मतलब वो लोग अलग ढंग से मूव ऑन कर रहे हैं, हम लोग अलग बातें कर रहे हैं. यू नो, इट्स नॉट लाइक दे डोंट फील द हर्ट. ऑफ कोर्स. हैव यू एवर सीन अ हार्टब्रोकन गाय? मतलब मैडी फ्रॉम RHTDM इज द पोस्टर बॉय. वेरी टॉक्सिक. वेरी टॉक्सिक, बट दे फील द पेन. सो पेन इज देयर. या बट एक्सप्रेस तो नहीं करते हैं. लाइक, व्हाट आर योर थॉट्स अबाउट इट? आई थिंक मेन फ्रॉम आवर जनरेशन आर डेफिनेटली नॉट एक्सप्रेसिंग इट. जेन जी तो है. चल यार, सुट्टा पीने चलते हैं. हाँ, और उसके बारे में फिर 3 मिनट बात करेंगे. 3 मिनट? चल 2. And I also, no, I also think that इतनी casually डाले, like for example, if I'm meeting my girls, yeah,
यू नो चल एक घंटे ही मिल सकती हूँ मैं 50 मिनट लाइक आई नो कि मैं डेडिकेट करूँगी इस बारे में बात करने के लिए दैट यू नो शिट यार मेरा ब्रेकअप हो गया यू नो लाइक दिस इज हैपेंड एंड ऑल ऑफ दैट एंड वो अच्छे से प्यार से आएंगी दे गोइंग टू लिसन दे विल हैव देयर मटेरियल रेडी उन्हें पता है क्या बातें करनी है कैसे डिस करना है दिस इज हाउ शी इज गोइंग टू फील बेटर केक आएगा या या ये आएगा बट यू नो फॉर बॉयज आई हैव नोटिस्ड यू नो वो इतनी बाय द वे ड्रॉप करेंगे हाँ भाई ये चल रहा है लाइफ में ये चल रहा है बाय द वे 5 साल का रिलेशनशिप टूट गया पर कुछ और बात करते हैं हो गया यार हाँ होता है एंड ऑल्सो वी डोंट वॉन्ट टू से दैट इट्स अ बैड थिंग बट ये कैसे कर लेते हो बिकॉज आई डोंट आई एम वेरी वेरी जेलस आई ऑल्सो बी लाइक यार हो गया यार वाओ हो गया चल चाय बिना रोए चल चाय पीते हैं चल चाय पीते हैं नहीं हो पा रहा एटलीस्ट मेरे से तो नहीं हो पाएगा वेर आई कैन जस्ट बी लाइक हाँ बाय द वे मेरा ब्रेकअप हो गया 5 साल का रिलेशनशिप था दिल टूट चुका है चूर चूर हो चुका है पर ठीक है तुझे अपनी पार्टी में चल रहा है ठीक है यार चलते हैं यार चल सुट्टा मार के आते हैं नहीं इट्स वेरी डिफरेंट आई थिंक इट्स वर्किंग फॉर देम लाइक इट वर्क्स फॉर देम दे आई व्हाट फ्रॉम व्हाट आई हैव हर्ड दे आर लाइक व्हाई डू वी नीड टू शेयर या Why do we have to be vulnerable? They are vulnerable with their girl friends, yeah, though, yeah. Like their female friends. Also, unke some guy friends also. ऐसे रोएंगे भाई कि मेरा तो क्या ही हो गया. Good for them though. At least आप किसी के साथ share कर रहे हो. कहीं तो निकल रहा है, हाँ, निकलना चाहिए. आकांक्षा की bitching कहीं तो हो रही है. कहीं तो हो रही है. I'm very happy about it. Yeah, but women have a very, very different routine. They have a very different breakup routine. Breakup support system. But I'm just happy that लड़कों को कोई तो outlet मिल रहा है even if it is their girl best friend even if it is their chai time sutta time रोते तो होंगे यार please let us know if you do or don't comments just cry नहीं नहीं हाँ I mean वो भी ठीक है but हमें भी secrets पता करने हैं यार लड़कियां तो ऐसे सबके बता देती हैं हमें भी जानना है आप क्या कर रहे हो like please let us know so you like insta therapy yeah yeah मस्त है मतलब इफ आई एम गोइंग थ्रू समथिंग आई एम सेइंग 5-6 दिन के लिए सॉर्टेड है ना मुझे कोई बता दे कि मेरा एक्स नार्सिसिस्ट था और मैं एंशियस टाइप थी ऐसे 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 करके आई एम सॉर्टेड 5-6 दिन के लिए तो मुझे बहुत मस्त लगेगा बट इट्स नॉट हेल्दी यू नो दैट ओह आई गेट इट बट दैट्स व्हाट आई एम सेइंग यू नो 5-6 दिन के लिए फॉर रिलीफ आई एम गुड अगर मुझे कोई बता रहा है इसकी वजह से तेरा नहीं चला वरना तो ब्रो तू क्या चीज है या सो यू आर गेटिंग अ वेरी टेम्पररी सॉर्ट ऑफ अ क्लोजर एंड बैंडेज डोंट मेक मी लुक लाइक दैट बट आई एम सेइंग इट्स नाइस ओनली नो लाइक मतलब मैं अगर खुश रह सकती हूँ उसको पढ़ के बट व्हाई आई रिसेंटली अनफॉलोड ऑल ऑफ दीज थेरेपी पेजेस बिकॉज इतना इन्फॉर्मेशन ओवरलोड एंड मुझे ओके आई एम एन एंग्शियसली अटैच्ड पर्सन बट इफ आई एम कॉन्स्टेंटली यू नो थिंकिंग अबाउट इट एंड वॉन्टिंग टू एनालाइज माई बिहेवियर इट वॉज अ लॉट आई वॉज लाइक फाइन या वट एवर इट इज इट्स नॉट लाइक आई कैन डू एनीथिंग अबाउट इट नो बट आई गेट 3,000 तो भर रही हूँ मैं थेरेपी के 5-6 दिन के लिए मस्त है मुझे नए नए वर्ड्स पता लग गए मैं दोस्तों के सामने स्टाइल मार लूंगी एंड मैं 5-6 दिन के लिए खुश हूँ एंड आई नो वॉट टू डू नेक्स्ट बट आई एम सेइंग लाइक इफ आई कैन बी इंस्टा थेरेपी और मे बी ही इज जस्ट अ सैजिटेरियस यस और एन एलियन और अ वर्गो व्हाटएवर वर्गो सो यू हैव अ प्रॉब्लम आई हैव नोटिस्ड नो आई हैव अ प्रॉब्लम विद सैजिटेरियस बट आई रियली थिंक ये जो फैंसी से प्यारे से वर्ड्स होते हैं इनसे मैं थोड़ा सा खुश हो जाती हूँ डू यू नो दे आर मेकिंग मनी आउट ऑफ योर एंग्जायटी व्हाट आर यू सेइंग एंड बट ओके आई गेट इट बिकॉज ड्यूरिंग पैंडेमिक स्पेशली यू नो वॉट आपके पास कहीं जाने को नहीं था सो मेनी ऑफ दीज लाइफ कोचेस नॉट इवन लाइक सर्टिफाइड थेरेपिस्ट हैं बाय द वे लाइफ कोचेस ने कोर्सेज शुरू किए थे देयर लाइक यू नो दैट्स हाउ यू कैन मूव ऑन एक्चुअली डोंट टेल मी संजना आई डिड डोंट टेल मी संजना इट्स रियल इट्स ट्रू स्टोरी आई डिड साइन अप फॉर वन ऑफ दोस ब्रेकअप कोर्सेज आई एम सो डिसअपॉइंटेड विद हर राइट नाउ 2,000 rupees फॉर 1 hour वन सेशन लिपस्टिक ले सकती थी इसमें I know. या कोई भी बट मैक की लिपस्टिक से मेरा दिल कैसे यू नो हाउ विल इट अनब्रेक माई हार्ट आई मीन आई नो इट कैन नाउ बट इन पैंडेमिक ऑल्सो आई वॉज सो हार्ट ब्रोकन एंड एट होम घर पे आपका ब्रेकअप होता है देन इट्स अ डिफरेंट मम्मी पापा भी तो होते हैं उस टाइम एंड यू नो दिस कोर्स इट वॉज नॉट अ कोर्स एक्चुअली इट वॉज अ सेशन दैट आई डोंट रिमेंबर वॉट इट वॉज कॉल्ड बट समथिंग अबाउट you know feeling your emotions or heart and I was like okay I really wanted to be felt heard and seen kya kiya unhone tell me everything
It was a one-hour session, okay? And it was, there were some 20, 25 heartbroken people there. So it was like 16. What do we call it? Those meetings, no? Group therapy. Yes, group therapy. And what I liked about that session is that they did not diagnose anybody. They were not like, oh, it happened because you were anxious or that person was narcissist or this or that. They just said that it's okay. You are heartbroken. You will feel all the hurt and cry about it. So basically, I paid 2,000 rupees to somebody to tell me that it's okay to cry. Wow, Sanjana, I could have done that. You could have just called me. I know. I should have. Girlfriends do that for free. Yeah, matlab. Ki role bhen role. 2,000 rupees to nahi dene chahiye. Fir to meri insta therapist hi theek hai. Just stop doing that. No, it's fun. What I'm telling you, at least, Bhuvani, but fun. Do you know, it's because they are so popular because people are also so much in hurry to move on. That's what I'm saying. You know, that 5-6 din ke baad, if I feel ki मैं सही हूँ ना उसके बाद 5-6 दिन के बाद आई कैन जस्ट गो ऑन विद माय लाइफ मैं अच्छे से मूव ऑन भी हो गई मुझे पता भी लग गया पर आप मूव ऑन नहीं होते हो ना आप दूसरे दिन आपको पता चल गया कि वो अवॉइडेंट है तीसरे दिन आप कोशिश मत करो ना आपने दिए ना 2,000 रुपए थर्ड डे यू आर लाइक हाँ बट दिल तो फिर भी दुख रहा है But this whole thing ki, oh no, slay girl, move on, it's his loss or her loss. It's fancier also. You deserve better. I have no you deserve betters left in me anymore. Nobody will say it to me yeah, now. Yeah, yeah. Because only your girlfriends can though. I think girlfriends should Girlfriends be can. To say it. If a boy says it, or to a boy if a girl says it, it's very annoying. Yeah, yeah. What do you mean you deserve better? I love how she's so close to abuse. She's like, nahi par mummy dekhengi. So she's not doing Family channel. I can abuse on this channel. We are cool. Yeah. But you get my point that I get you it. Deserve better is so annoying because one, if you knew that I deserve better, why did you not become better? Yeah. But end mein I would just like to say that ye 2,000 rupees to Sanjana nahi dene chahiye the, theek hai? Please. Aapka dil toota nahi hai. We are just to get a perspective because we wanted to know ki sabka सब क्या सोच रहे हैं ब्रेकअप सब दुखी है क्या सब फट रहा है क्या नहीं हम मतलब हम जितना सब रो रहे हैं आई रियली वांटेड टू अंडरस्टैंड एंड दैट्स व्हाई वी पुट आउट अ क्वेश्चन इन आवर कम्युनिटी वी आस्क्ड द कम्युनिटी व्हाट इज देयर ब्रेकअप रूटीन एंड इफ इट्स अ थिंग एंड या प्लीज रीड सम रिस्पोंसेस लेट अस नो द आंसर्स Watching sad Insta reels and vibing on Tum to tehne pare ne. Oh wow. It's a vibe. It's a vibe and I a half. I think ye gana bhi bahut badhiya hai because it's a good mix of fun and you're thoda sa sad also. You're like, it's Jana, also acceptance. To, yeah. It's also ki tumse to ummeed hi nahi thi. Fun. But this is a good thing, you know, watching sad. अपना माहौल ही आप sad बना दो. Sad songs लगाओ and just Yeah. Marinate in that sadness. But like for me, it's a good mix of these kind of songs. Like, thoda fun, thoda rona. Crying at 1 AM like a 5-year-old baby. Yeah. Max relatable. So, sab log hamare jaise hi hain, Sanjana. And by the way, highly recommended because the glow the next morning on your skin is... Headache bhi hota hai waise. Par aap apna dekh lo. Aur jo neend aati hai rone ke baad. God. Do you realize how sad I am? Yeah. Main apne aap ko aur bhi zyada buddhi feel kar rahi hun because I'm like, mujhe to headache ho raha hai. Am I not doing things right? Okay, this but one is else? Interesting. Stalking their profile. Oh. Going through the following list that who are the new follows. Kaun si ye ladki hai jisne Also, getting to know the next one. You just know that, you know, who's going to be the next one for some reason. Girls know. Yeah. We know. Like, आपकी 510 की फॉलोइंग होगी 5,000 की भी हो जाए तो यू विल फाइंड दैट वन पर्सन नो या वी जस्ट नो एंड देन दिस होल पेटी थिंग दैट इट्स वेरी टॉक्सिक दो या दैट आई वाज द बेटर वन ओ माय गॉड दे फाउंड अ बेटर वन इट्स टॉक्सिक बट आई गेट इट इट्स अ वेरी पेटी थिंग सो इट्स अ टेंपरेरी रिलीफ हां मतलब 3-4 दिन के लिए कर लो पर ज्यादा करने नहीं यार डोंट गेट इनटू इट ओ माय गॉड दिस इज सो रिलेटेबल काम पे जाना होता है कुछ लोगों को रोने धोने का टाइम नहीं बचता भाई पीपीटी बनानी है कहाँ से रोगे तुम कीबोर्ड ए कीबोर्ड पे ऐसे यू नो ऐसे लटका होगा आपका आंसू पीछे से मैनेजर आएगा उसको खाक फर्क पड़ता है कि आपके कीबोर्ड पे आंसू है दे डोंट केयर डू यू केयर अबाउट योर अप्रेजल दे जस्ट केयर अबाउट दैट ओ माय गॉड यू आर लूजिंग इट अबाउट नाउ नो बट रियली आई मीन हु इज गोइंग टू लाइक लुक एट माय टीयर्स इन द ऑफिस सो ह्यूमर
मेकिंग जोक्स, सेल्फ डेप्रिकेटिंग ह्यूमर. सो जेन ज़ी दो. या कि हो यार, या या आई वाज नॉट डिजर्विंग ऑफ दैट लव एनीवे, नोबडी लव्स मी. ब्लॉकिंग, ब्लॉकिंग इज द टॉप मोस्ट. इट्स नो ब्रेनर, बट हमसे होता ही नहीं है. मुझे तो लोगों ने ब्लॉक किया यार, मेरे को मौका ही नहीं मिला कभी किसी को ब्लॉक करने का. वाओ, इट्स ऑलमोस्ट लाइक कौन पहले कर रहा है. yeah. You know, आपका फर्स्ट मूव है कि आपका सेकंड मूव है. आपको फर्स्ट इसमें तो आना चाहिए. पहले ब्लॉक कर लो, कभी होना बहुत ज्यादा. उसको जीपे से भी ब्लॉक करें प्लीज, उसको जीमेल से भी ब्लॉक करें, बट आई थिंक इट्स ग्रेट. पेटीएम से भी, व्हाटएवर इट इज. सो व्हाट इज योर एवरेज मूविंग ऑन फ्रॉम अ ब्रेकअप पीरियड? टूश मंथ्स, इयर्स. टू इयर्स ऐसे होगी इनकी शादी. इसमें 30 की तो ऑलरेडी हो गई इस मोमेंट पे. अगर ब्रेकअप हुआ, नहीं नहीं यार, अब तो नहीं. अब तो सीधा वो ऐसे कहते हैं ना, मैं वरमाला लेके भाग रही हूँ. आई एम जस्ट रनिंग आफ्टर यू. अब नहीं हो पाएगा. वेरी क्रीपी. आई टेक माई टाइम. आई नो रश टू मूव ऑन बिकॉज आई नो दैट डजंट वर्क फॉर मी एनी वे. ही रीबाउंड एंड ऑल. पर्सनली आई एम श्योर इट्स हेल्पिंग सम पीपल, बट पर्सनली फॉर मी मैं तो रोऊंगी. या मतलब मत सुनो इंस्टा थेरेपिस्ट को, ये वाले जो मतलब दो तीन दिन के लिए ठीक है, बट उसके बाद टॉक्सिक तो है, तो कोई जरूरत नहीं है. एक्चुअली यू कैन गो एंड सी अ रियल थेरेपिस्ट आल्सो. यू डोंट ऑलवेज हैव टू बी ऑनलाइन. पता है आपको वो ऑप्शन है, वो तो महंगा है. महंगा पर कर सकते हैं, मतलब थोड़ी सी सेविंग इसमें लगा सकते हैं. बट फाइनली आई थिंक वॉट यू शुड रियली डू इज सिट इन योर रूम एंड क्राई. जस्ट क्राई. प्रॉब्ली लिसन टू लाइक जगजीत सिंह, अरिजीत सिंह. ईट चॉकलेट आइसक्रीम, स्टफ योर फेस विद फूड. अनुज जैन, थोड़ा सा प्रो टिप, अगर आप जमीन पे रोएंगे तो बहुत अच्छी फीलिंग. या थोड़ी ठंडी भी होती है. आई लव दैट फीलिंग. समर ब्रेकअप्स तो आप फर्श पे लेट जाओ तो आधा तो आपका दिल वैसे ही हो जाएगा. और विंटर ब्रेकअप्स के लिए आप थोड़ा हीटर वीटर के सामने बैठो, सुबह 5 बजे वॉक पे जाओ तो आपको फील कोल्डनेस फील होगी. नो नो, इट्स अ थिंग यार. आई मीन कोल्डनेस इन योर हार्ट, कोल्डनेस आउटसाइड. वो ही ना, बारिश में रोऊंगी तो मेरे टीयर्स नहीं दिखेंगे. बड़े तो हम नहीं हुए इससे पता लगता है. एंड डोंट इंटेलेक्चुअलाइज योर हार्ट. नो, एब्सोल्युटली. फील इट. मैं तो रोज रोती सुबह उठ के आई. स्किन केयर रखा राज सोने से पहले. इट्स माय एएम पीएम रूटीन. क्लेंजिंग, टोनिंग, मॉइस्चराइजिंग विद टीयर्स. सीटीएमसी. क्राइंग. सीटीएम. क्राइंग. क्लेंजिंग, टोनिंग, मॉइस्चराइजिंग, क्राइंग.